दर्शक बंधु मु स्वागत करुच्ची bmcreation यूट्यूब चैनल को। तो आज हूँ 12 नवेम्बर 2023 रविवार। एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष एक बड़ खबर सामना को आसी। बर्तमान जो सूचना मिलूँ दाना बांधुंट लघुचाप 16 तारिख राज्य में वर्षा आशंका। सूचना अनुसार आसंता 15 तारिख में बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि हो। परवर्ती समय यह एक अवपात परिणत हो पारे बोली भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी प्राथमिक आकलन जमापड़ी। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पूर्वतन निर्देशक शरद चंद्र साहू लघुचाप जो राज्य विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा होगा नहीं आकलन कर। तो कौ जिले में वर्षा हो पाए जाना पूर्व वीडियो शेष जाए देखूँ और नुआकर चैनल को आसते चैनल को लाइक करूँ, सब्सक्राइब करूँ और बहु मात्रा सांग मान सहित सेयार करूँ जहाँफल आपण मैंने लेटेस्ट पाणीपाग सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर। तो चलते डेरी नक खबर पर नजर पकड़ा। सूचना अनुसार आसंता 24 तारिख दक्षिण पूर्व बंगोपसागर वायुमंडल उपर भाग में एक घूर्णिबड़ सृष्टि होगा पर अधीन एक लघुचाप सृष्टि हो पाए। पारंपरिक तथ्य अनुଯାयी यह घूर्णिबड़ उत्तर पश्चिम दिगरे गति करने संभावना रही। नवेम्बर 16 सुधा यह दिग परिवर्तन कर उत्तर आड़क मुहाइब बोली सीईसी पक्षर कहुई। प्रभाव में नवेम्बर 15 दक्षिण ओडिशा विभिन्न जिलागुड़िक सामान्य मध्यम धरणर वर्षा होवार संभावना रही। यार परवर्ती दिनगुड़िक राज्य में प्रबल वर्षा होवार आशंका रही। विशेषकर उपकूल और उत्तर ओडिशा विभिन्न जिलागुड़िकर केतक स्थान में 16 तारिख राति प्रबल वर्षा होवार संभावना रही। सेहीपरि नवेम्बर 16 रु 18 मध्य गजपति, कोरापुट, रायगड़ा, कंधमाल, गंजाम, पुरी, नयगढ़, ढेंकानाल, जगतसिंहपुर, खर्दा, कटक, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, मयूरभंज, जाजपुर और केन्दुझर आदि जिलागुड़िक प्रबल वर्षा संभावना रही। से आपण अलर्ट रुहतु और बर्तमान आप अंचल पाणीपागर प्रभाव क्यों भाव में अच्छी अर्थात वर्षा हो कि नहीं, पाग किपर अच्छी डेफिनेटली आम भिडियो तले कमेंट कर चलाइबे। हाँ दर्शक बंधु कमेंट कला बेले आपन डिस्ट्रिक्ट लिखा को बिल्कुल भी भूलिबे नहीं, जहाद्वारा आपन डिस्ट्रिक्ट पाणीपागर सठिक सूचना आम निश्चित भाव जनाइबू। से आम सहित जोड़ी हो रुहतु, चैनल को सब्सक्राइब करूँ, कलापर बेल आइकन को टच कर ऑल पर क्लिक करूँ, जहाद्वारा एभली लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट।